महाराष्ट्र की नागपुर में आपको ऐसी इंडियन रेलवे की एक ऐसी बातें आपको देखने को मिलेगी जहां पर आपको ईस्ट से वेस्ट तक और नॉर्थ से साउथ तक जो रेलवे लाइन उसमें एक क्रॉसिंग बना हुआ है जो कि इंजीनियरिंग का एक बेहतरीन मिसाल है जिसको इंडियन रेलवे की एक बहुत बड़ा मिसाल माना जाता है। तो उस जगह को डायमंड क्रॉसिंग के नाम पे जाना जाता है जो कि इंजीनियरिंग का एक बहुत बड़ा मिसाल कायम करता है। तो हुई ना इनक्रेडिबल इंडिया वाली बातें। ऐसे ही और इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।